जी बताइए रंजित जी। मैं इसका ये ममता कुमारी का इलाज मैंने बहुत वर्षों से एलोपैथी में कलकत्ता एवं रांची में भी कई डॉक्टरों से कराया। हाँ। पर इसका इलाज इसका जो मुख्य समस्या था वो था सर्दी और खांसी। हाँ। हमेशा लगातार खांसी बना रहता था हाँ। और कई डॉक्टरों से इलाज कराया जिसमें लंबा खर्च भी आया था। हम्म। फिर मैंने इसका इलाज होम्योपैथी के बारे में सोचा और हाँ। फिर मैंने होम्योपैथी से इलाज लगातार 3 महीने तक ही किया, हाँ। जिसका इसका इलाज जो सफल रहा, ठीक हो गया है। लोगों से भी अपील करता हूँ कि होम्योपैथी पर विश्वास करें और इलाज इससे करें। जी। तो आप हमारे पास 3 महीना पहले आए थे और इनकी मेडिसिन 3 महीना चली। और आप बताइए, अभी आप कैसे रहते हैं? अभी ठीक रहते हैं? हाँ, अभी तो हम बिल्कुल ठीक हैं। आपको पर किस तरह से परेशानी हो रही थी? बहुत ज़्यादा परेशानी हो रहा था, रात में सो नहीं पाते थे। दिन भर खांसी से कितना दवा खाए लेकिन फिर भी ठीक नहीं हुआ। लेकिन 3 महीना से अभी हमको आराम मिल रहा है। बिल्कुल हाँ। ठीक है। बाकी आपका मन मिजाज भी शांत रहता है? हाँ, अभी तो शांत है। शांत अभी रहता उतना तो गुस्सा नहीं आता है। है, गुस्सा भी नहीं आता। चिड़चिड़ापन जो आ रहा था वो भी तो कम हो गया। तो होम्योपैथी पे विश्वास करते हैं आप? हाँ, होम्योपैथी पे विश्वास करते हैं और दूसरे भी बोलते हैं कि होम्योपैथी से ही डॉक्टर से ही दिखाइए। जी। तो लोगों का कहना रहता है कि होम्योपैथी बहुत लेट रिजल्ट देता है और होम्योपैथी जल्दी असर नहीं करता है। लेकिन देखिए, ये ऐसी एक क्रॉनिक तकलीफ थी जो काफ़ी लंबे समय से चल रही थी और काफ़ी परेशान थे, लेकिन होम्योपैथी ट्रीटमेंट से काफ़ी अच्छा हो गया। सो सभी होम्योपैथी पे बिलीव करें। और ये जो है कि ये जल्दी काम नहीं करता, बहुत लंबा समय लगता है, तो मुझे लगता है कि होम्योपैथी बहुत जल्दी काम करता है। आपको भी तुरंत आराम मिलना चालू हो गया था, है ना? हाँ, 1 सप्ताह के अंदर हमको पता चल गया था कि नहीं यही दवा ठीक है। हम्म। होम्योपैथी से ही हम ठीक होंगे और देखिए ठीक ही हो गए। यही सही है। अच्छा। थैंक यू रंजित जी।